आज था मेरा लास्ट एग्ज़ाम। सुबह सुबह डॉगी को मम्मा ने खिलाई रोटी एंड देन मेरे हैंड पे लग गया था कट बुक से, और घर आके मुझे लगने लगी भूख, इसलिए मैंने और मेरे भाई ने खाई मैक्रोनी एंड देन मैंने करी ड्राइंग। स्कूल में मिली थी फ्रूटी और बिस्किट, जिसमें से मैंने फ्रूटी स्कूल में पी ली थी एंड बिस्किट घर आके खाए। इसके बाद मैंने अपनी करी मैथ की नोटबुक कंप्लीट एंड देन मेरा भाई मेरे पास बैठा था, मैं फ्री थी, उसको करने लगी परेशान। वो बेचारा फ़ोन देख रहा था और मैंगो खा रहा था, तंग आ गया था। इसके बाद दादी ने खीर बनाई थी, मैंने वो खाई, बहुत यम्मी थी।